जिसमें नींबू और शहद जैसे घरेलू नुस्खे और दवाइयाँ शामिल होती है। बीपीसी की एक विशेष रिसर्च द ट्रूथ अबाउट में डॉक्टर क्रिस वैन टूबेकेन ने खांसी जुकाम के साथ साथ इससे राहत दिलाने वाली दवाओं पर जानकारी हासिल करने की कोशिश। दरअसल खांसी से छुटकारा पाने के लिए रिसर्च गले के पिछले हिस्से में रिसेप्ट पर परत चढ़कर खराश को कम करता है। इसी वजह से ज़्यादातर सिरप गाढ़े होते हैं। डॉक्टर वैन अपने बचपन की एक घटना याद करते हुए बताते हैं कि एक बार उनकी माँ ने खांसी होने पर गर्म पानी, नींबू और शहद वाला सिरप उन्हें दिया, लेकिन इनके बाद जब उन्हें मेडिकल की पढ़ाई की तो उनके मन में ऐसे घरेलू नुस्खों के प्रति एक तरह का अविश्वास पैदा हुआ, जिस बारे में जानकारी हासिल करने के लिए डॉक्टर वैन विटेन की हॉल यूनिवर्सिटी पहुंचे। ये उनकी मुलाकात कार्डियोवैस्कुलर और मेडिवोडिक रिसर्च सेंटर में कार्यरत खांसी विशेषज्ञ एलियन मॉरिस से हुई। वह मॉरिस ने डॉक्टर वैन को वोदक और मिर्च खिलाई, जिससे वैन को तेजी से खांसी होने लगी। इसके बाद उन्हें नींबू और शहद वाला सिरप दिया गया। खांसी रुकते ही डॉक्टर वैन के मुंह से निकला कि वह तो चमत्कारी है। डॉक्टर वैन ने आमतौर पर इस्तेमाल होने वाले 3 कफ सिरप का अध्ययन किया है, जिसमें ग्लूटामेट को का और मिर्च खिलाई, जिससे वैन को तेजी से खांसी होने लगी। इसके बाद उन्हें नींबू और शहद वाला सिरप दिया गया। खांसी रुकते ही डॉक्टर वैन के मुंह से निकला कि ये तो चमत्कारी है। डॉक्टर वैन ने आमतौर पर इस्तेमाल होने वाले 3 कफ सिरप का अध्ययन किया है, जिनमें गैफिनेशन शामिल से है, लेकिन इन दवाओं का अध्ययन करने के बाद डॉक्टर वैन इनका सेवन नहीं करने की सलाह देते हैं। वही प्रोफेसर मॉरिस कहते हैं, मेरी राय में शीशी बंद सिरप और दवाओं के शहद नींबू से बेहतर होने के खूबसूरत कम मिलते हैं, लेकिन शहद नींबू के साथ फायदा ये है कि उनमें किसी तरह का ड्रग नहीं कि मिलाया होता, तो आप उन्हें जितना चाहे उतना पी सकते हैं। खांसी के साथ बुखार हो गया करे, लेकिन अगर खांसी जुकाम के साथ बुखार भी आ जाए तो लोग सबसे पहले बुखार की दवा लेते हैं। डॉक्टर वैन बताते हैं कि बुखार से राहत हासिल करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली टैबलेट्स में 3 ड्रग होते हैं, पैरासीटामोल, बुप्रोफेन और डिक्सेन। अब बुप्रोफेन एक दर्द कम करने वाला और डिक्सेन सीने में जकड़ना दूर करने वाला ड्रग है। जैसे में डॉक्टर वैन कहते हैं कि वायरस अलग अलग लोगों
पर अलग तरह से प्रभाव डालता है। ऐसे में ये बिल्कुल ठीक नहीं है कि एक दवा सभी लोगों के लिए कारगर साबित हो। उदाहरण के लिए, अगर आपके सीने में जकड़न नहीं हो तो आपके भी ज़रूरत नहीं है होगी, लेकिन अगर आपके सिर में दर्द हो तो आप सिर्फ कोई पेन किलर ले सकते हैं।